लियाकत लोई साहब, ये पानी इतना खड़ा है आपके हलके में, आप इस बारे में क्या कहेंगे? जी यही तो करप्शन के सारे आसार हैं। सड़कें बनाते हैं, सीवेज डालते हैं, पाइप डालते हैं, दावे करते हैं कि सारे मसाइल ठीक कर दिए गए हैं। आज पूरा लाहौर डूब रहा है और जो दावे करते थे जिनसे फहरिस्त बना दिया है, आज निकले। आज शहबाज शरीफ साहब ज़रा लॉन्ग बूट पहन के निकलें और देखें कि भी उनकी जो 10 साल की मुसलसल हुकूमत है उसने लाहौर का क्या हशर किया है और लोग किन मुश्किलात का शिकार हैं। सब लोग घरों के अंदर बंद हैं, बाहर निकल नहीं पा रहे। निज़ाम ज़िंदगी पूरा मुअत्तल हो गया है, सिर्फ इस वजह से कि पानी की निकासी का निज़ाम दुरुस्त नहीं है। लियाकत साहब, आप इस हलके से 3 दफ़ा पहले मुंतखब हो चुके हैं, आपने इस बारे में क्या किया और आने वाले इलेक्शन में आपका क्या है इस बारे में? ये ज़ाहिर है कि ये तो जो पहले एक निज़ाम मौजूद था, इन्होंने दावा किया है कि वो सारा निज़ाम बदल दिया है, पाइप बदल दिए हैं, पूरा वासा का निज़ाम जदीद बना दिया है। अब तो ये ज़िम्मेदार हैं कि जिनके दौरे इक़्तिदार में, जिनके दौरे नुमाइंदगी में ये तमाम चीज़ें हुई हैं। पहले तो इस तर्ज का मामला नहीं था कि जो पिछले 2-3 बारिशों में पूरा लाहौर देख रहा है और सबके सामने ये मंजर आम। बहुत शुक्रिया।